एक आदमी का बाप मर गया, वो बिल्कुल नहीं रोया। माँ मरी, अब भी नहीं रोया। बहन मरी, भाई मरा, फिर भी नहीं रोया। लेकिन बीवी मरी तो फूट फूट कर रोया। लोगों को बड़ी हैरत हुई। अजीब आदमी है। माँ, बाप, भाई, बहन, किसी के मरने पर एक आंसू तक नहीं निकला। बीवी के मरने पर बिलक बिलक कर रो रहा है। तब उस आदमी ने कहा, मुझे गलत मत समझो भाइयों। जब बाप मरा तो बाप की उम्र वाले लोगों ने कहा, चिंता ना करो, हम तुम्हारे बाप के समान हैं, यानी खुद को अनाथ मत समझो। माँ के मरने पर भी उस उम्र की औरतों ने ऐसा ही कहा। भाई के मरने पर, बहन के मरने पर भी दूसरे मिल गए, पर बीवी के मरने पर किसी एक भी औरत ने यह नहीं कहा, चिंता ना करो, मैं तुम्हारी बीवी के समान हूं।